अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों? ठीक ठाक हो, खैर खैरियत से हो? उम्मीद है सबकी सेहत तबीयत भी ठीक होगी और माशाल्लाह सबका शौक़ शिकार भी बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा होगा। जी, आज एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ मैं, और उम्मीद करूँगा कि जिस तरह से आप हमेशा से प्यार देते आए हैं, हमेशा से वीडियोस को पसंद करते आए हैं और अपना अच्छा मशवरा मुझे देते आए हैं, उसी तरह से ये वीडियो भी आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और वीडियो को शुरू करने से पहले, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले, ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने तमाम सब्सक्राइबर्स का, जिन्होंने अच्छे बुरे वक्त में मेरा साथ दिया। वीडियोस मैंने नहीं भी बनाई तो फिर भी इन्होंने मेरा साथ नहीं छोड़ा, चैनल को नहीं छोड़ा, सपोर्ट करना नहीं छोड़ा। उनके लिए स्पेशल थैंक यू। वो पाकिस्तान से भी हैं, वो इंडिया से भी हैं, वो बांग्लादेश से भी हैं, वो कनाडा से भी हैं और मुख्तलिफ़ ममालिक से भी हैं, दुबई से भी हैं। ये वो कंट्रीज़ के नाम ले रहा हूँ जहाँ पर ज़्यादा मेरी वीडियोस को देखा जाता है, ज़्यादा मेरी वीडियो यहाँ पर सर्च की जाती है और जहाँ तक मेरी वीडियो जाती है, तो इनके लिए तो बहुत बहुत शुक्रिया। अगर मैं नाम लूँगा तो वो तो बहुत लंबी और लेंथी वीडियो हो जाएगी, खाली एक पूरी वीडियो नाम पे ही चली जाएगी। तो इसलिए ओवरऑल कंट्रीज़ का नाम लेके मैंने आप सबका शुक्रिया अदा किया कि बहुत शुक्रिया आप लोगों का। यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने आज तक ना तो मुझे कभी देखा, मतलब वीडियो के थ्रू ही देखा होगा, कभी मतलब मिले नहीं, कभी मुलाकात नहीं हुई, कभी आज तक कभी उनसे इस तरह से कभी बात नहीं हो सकी, लेकिन फिर भी वो सपोर्ट करते हैं। तो ख़ास तौर पे उन भाइयों का तो बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो भाईजान, अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। आज का टॉपिक बड़ा दिलचस्प होने वाला है जी। टॉपिक क्या जी? एक भाई हैं, बड़ा उन चैनल है, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी उन्होंने किया हुआ है जी। हुज़ैफ़ा नाम है उनका जी, हुज़ैफ़ा DR हुज़ैफ़ा 789, ये जी उनका जो है वो उनका आईडी है। भाई ने क्वेश्चन किया था, मैं क्या क्वेश्चन किया था मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको। भाई ने क्वेश्चन किया था, ब्रदर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाएं, थाई को बर्मी में मिक्स करें तो क्या रिज़ल्ट आएगा, पाकिस्तानी ब्लड में बर्मी मिक्स करें तो क्या रिज़ल्ट आएगा, बर्मी मादी को मेल पाकिस्तानी तो क्या स्टाइल होगा, मादी का स्टाइल पे जाते हैं बच्चे या फिर मेल पे जाते हैं, जापानीज़ क्या क्वालिटी है, ऐसा जी। इस तरह करे भाई इन्होंने सवाल पूछा। सवाल भजन ये दो पार्ट्स में इसका जवाब दूंगा मैं। एक पार्ट में बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपका ये जो आधे सवाल हैं वो मैं आपके अभी जवाब दूं और आधे में पार्ट 2 में इसका जवाब दूं। देखें जी, सबसे पहले तो बात ये है कि देखिए, ये आपने बहुत अच्छे सवाल किए हैं, इससे आपका भी कुछ फ़ायदा हो जाएगा और जो बाकी लोग हैं वो भी, उनके दिलो दिमाग में भी कुछ सवालात होंगे, उनको भी उनका जवाब मिल जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल देखें जी, आपने कहा जी थाई को बर्मी में मिक्स करें तो क्या रिज़ल्ट आएगा, थाई को बर्मी में मिक्स करें तो क्या रिज़ल्ट आएगा। भाई देखें, यहाँ पे नर और मादा का कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़रूरी है। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि यार देखो मुझे क्या पसंद है या आप मेरे कहने पे ये कर लो, नहीं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो मेरे पास सवाल आया है, जो मेरे पास क्वेश्चन आया है, मैं उसी क्वेश्चन को का ही जवाब दूंगा। देखो, थाई को अगर हम बर्मी में मिक्स करते हैं ना, थाई को अगर हम बर्मी में मिक्स करते हैं तो अगर हम बर्मी मेल लेते हैं, नर बर्मी और मादा पाकिस्तानी, तो उनमें कील मारने की जो फ्रीक्वेंसी है वो पाकिस्तानियों से अच्छी हो जाएगी, क्योंकि जो गेम का जो स्टाइल होता है ना वो सारा बाप के ऊपर होता है। अगर आप एक पाकिस्तानी मादी के साथ भी कोई पकोया या कोई तेज़ थाई नेक लॉकर भी लगा दोगे तो बच्चे आपके वलफ्रेब वाले ही बनेंगे, चल चलाकी आ जाएगी उनमें। बेशक मादी आपने मोमिन पाकिस्तानी लगाई हो, बिल्कुल मोमिन उंगली की तरह सीधी मादी भी लगाई होगी, थाई साथ लगा दोगे उसके, मेल आजमा के देख लेना, तो उनमें चलाकी आ जाएगी, उन बच्चों में चल चलाकी ज़्यादा आ जाएगी। 80% तक बच्चों में चलाकी आएगी। शायद कोई इक्का दुक्का बच्चा ऐसा निकले कि जिसके अंदर चलाकी ना हो, वो जो सीधा निकला है माँ पे चला जाए, लेकिन ज़्यादातर बच्चे 80% बच्चे बाप पर स्टाइल जाएगा, लेकिन सख्तियाँ माँ पर जाएंगी। बट भाई का सवाल ये है कि अगर बर्मी और पाकिस्तानी का मिक्सचर करें तो कैसा होगा। देखिए, बर्मी और पाकिस्तानी का मिक्सचर में अगर तो आप नर बर्मी लगाते हैं, मादी अपने घर की पाकिस्तानी लगाते हैं, और अगर आपको पता है कि मेरे घर की पाकिस्तानी मादी बहुत अच्छी हैं,
असालत बहुत अच्छी है, मारदाड़ बहुत अच्छी है और इनमें हर क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो भाई फिर तो अगर आप ये वाला कॉम्बिनेशन बनाना चाह रहे हैं जो आपने सवाल किया है, तो मादी आप घर की लें, अपने घर से मादी लें, अच्छी मादी लें, और नर जो है ना वो इम्पोर्टेड लें, बर्मी। अब इसमें भी कैटेगरी है, अब बर्मी कौन सा लेना चाह रहे हैं, फ्री स्टाइलर, फ्रंट फुटर या फिर बैक फुटर, क्या कौन सा पसंद करते हैं। अगर तो आप बैक फुटर लेकर नर बैक फुटर है और मादी पाकिस्तानी लगा रहे हैं तो बच्चे बैक फुटर नहीं होंगे, क्योंकि उसमें खालस्तन 50% पाकिस्तानी पर भी आ गया, इसलिए वो बैक फुटर नहीं होंगे। हाँ, उनमें आईक्यू लेवल पाकिस्तानी प्योर से ज़्यादा होगा, जो एक आम पाकिस्तानी है उससे ज़्यादा आईक्यू लेवल होगा, क्योंकि उनमें बैक फुटर का ब्लड आ गया, प्योरिटी में ना आया लेकिन आ गया। यार ये कॉम्बिनेशन लाहौर में मेरे ख्याल से कामयाब नहीं है, जहाँ पे मैं रहता हूँ। ये कामयाब है गांव वाली साइड पर, जहाँ पर आज भी पाकिस्तानी जानवर लड़ते हैं, जहाँ आज भी वो कहते हैं कि यार वल फ्रेब ना हो, सीधा दू बदू वाला काम हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो वहाँ पे काम चल जाता है, ठीक है ना। तो उस वहाँ पे अगर आप किसी ऐसी जगह पे शौक कर रहे हो जहाँ पर थाई बैन है, या जहाँ पर आप ये कहते हो कि यार वहाँ पे जो है ना ये चीज़ें नहीं है, वल फ्रेब नहीं है, तो वहाँ तो चल जाएगा। लेकिन अगर आप नर थाई लगाते हो, नर आपने थाई लगा लिया, ठीक है, हाँ नर आपने थाई लगा लिया और मादी आपने बर्मी लगा ली, तो होगा क्या भाई, उनमें कुछ बच्चे अच्छे निकलेंगे, कुछ नीचे जाएंगे, डूबेंगे, कुछ बच्चे सिर दे देंगे नीचे जाकर, क्योंकि थाई बिल आखिर जब घूमता है, अगर उसको बेबस हो जाए तो वो फिर घूम घूम के वो सीधी बात है वो अपना सिर भी देना शुरू हो जाता है। थाई, पकोया नहीं, थाई की बात कर रहा हूँ। जब उनको अपना गेम नहीं मिलता, वो थाई बेसिकली, थाई जो है ना वो है स्पीड वाला जानवर, बस स्पीड मारी जाएगा, वो अपनी समझ लो कि अपने से ज़्यादा वजूद से जो जोर लगाता है वो, तो उसकी डिफेंसिव जो होती है ना उसकी अप्रोच ज़्यादा होती है। मैं डिफेंसिव अप्रोच में हूँ, अटैकिंग भी जाता है, डिफेंसिव अप्रोच भी ज़्यादा रहता है। तो ये जो पहला सवाल था आपका कि अगर बर्मी और थाई को मिक्स किया जाए, तो मैंने आपको सिंपल बता दिया, अगर थाई मेल होगा और बर्मी मादी होगी तो मार धाड़ बहुत आएगी, लेकिन चांसेस ये हैं कि कुछ बच्चे नीचे डूब भी सकते हैं आगे। हाँ, अगर मादी अगर आपकी थाई होगी और नर आपका जो होगा वो बर्मी होगा, तो वो कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेहतर है मेरे हिसाब से, वो कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेहतर है। वैल कम होगी लेकिन मारदाड़ बहुत अच्छी होगी, उनमें वैल कम आ जाएगी, क्योंकि स्टाइल जो है वो बर्मी अपना देगा, और जो है वो ऐसे नहीं कि उनमें वैल बिल्कुल ही कम हो जाएगी, वैल थोड़ी कम हो जाएगी लेकिन आएगी ज़रूर वैल, ये नहीं कि बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। पाकिस्तानी ब्लड में बर्मी मिक्स करें तो क्या होगा, जवाब दे चुका हूँ इसका भी मैं, अभी आपको इससे पहले इसके जवाब ही दिया मैंने, कि पाकिस्तानी ब्लड में अगर बर्मी फेरें तो भाई सीधी बात है, कुछ किल कार तेज़ हो जाएंगे, जानवर मारेंगे किल बड़े ज़ोर से, लेकिन स्पीड उनकी ज़रा कम हो जाएगी, आईक्यू लेवल थोड़ा कम हो जाएगा, प्योर बर्मी का ज़्यादा होता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि प्योर बर्मी से ज़्यादा बेहतर है, मैं कॉम्बिनेशन आपको बताता हूँ, प्योर बर्मी से ज़्यादा बेहतर है कि आप बर्मी को साइगोन में फेरो, वियतनाम में फेरो, वियतनामियों में फेरो, जापानियों में फेरो, ब्राज़ीलियन में फेरो, ये ज़्यादा बेहतर है। अगर आप बर्मी का ज़्यादा, जिसे वो कहते हैं ना यार बर्मी की चस लेनी है यार, अगर आप बर्मियों की चस लेना चाहते हो ना, तो भाई मैं आपको मशवरा ये दूंगा कि बर्मियों को या साइगोन में फेरो, या जापानी में फेरो, या पकोयों में भी मैं बहुत कम रेट करूँगा कि पकोयों में फेरो, पकोयों में भी मत फेरो, पकोयों में भी नीचे जाएंगे वो, कोई जो बन गए ता बैठ गया तो उससे अच्छा ता भी नहीं। लेकिन क्यों यार, पूरा साल मेहनत करके भी बाद में आप सोचो यार कोई मज़ा नहीं आया यार, ठीक है। तो बर्मी के साथ जैपनीज़ का ता बहुत अच्छा है, बर्मी के साथ ब्राज़ीलियन का ताप बहुत अच्छा है, बर्मी के साथ आपके जो हैं ड्रमर का मैंने भी देखा नहीं वैसे चेक करके कि ड्रमर का क्या रिज़ल्ट आएगा, लेकिन बहरहाल अच्छा ही हो सकता है, कभी अभी मैंने किया नहीं है तो इसलिए मैं बता नहीं सकता। उसके अलावा बर्मी के साथ आपका वियतनामी ब्लड बहुत अच्छा है, वियत ब्लड जिसको हम कहते हैं वो बहुत अच्छा है, ठीक है। और कभी कभी मुझे कुछ लोगों ने रिपोर्ट दिया कि हमने बर्मी के साथ खुलों का पर फेरा है, प्योर खुलों का पर, तो बड़ा रिजल्ट मिला है, ये भी आप कर सकते हो, इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। तो भाईजान आज के लिए 2 सवाल ही थे आपके, बाकी जो 2-3 सवाल अभी आपके और हैं वो कोशिश करूंगा कि भाई नेक्स्ट वीडियो में इसी पार्ट को मैं अगले 2 दिन बाद
जब ये वीडियो देख लेंगे आप तो मैं इसी का पार्ट 2 बनाऊंगा, जिसके अंदर बाकी रिमेनिंग क्वेश्चंस को मैं पूरा करूंगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको हुज़ैफ़ा और बाकी जितने भी भाई वीडियो देखते हैं उन सबको पसंद आई होगी, मज़ेदार लगी होगी वीडियो, और इससे कुछ फ़ायदा आप लोगों ने हासिल किया होगा। कोई भी यार सवाल हो मुर्गों से रिलेटेड, बकरों से रिलेटेड, जानवरों से रिलेटेड, पता होगा तो बता दूंगा, नहीं पता होगा तो माज़रत कर लूँगा, लेकिन सवाल भाई ज़रूर किया करें, कमेंट ज़रूर किया करें। ठीक है, तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।